दोस्तों आमतौर पर सभी रोडवे और एयरवे वाहनों में पेट्रोल या डीजल का उपयोग किया जाता है, लेकिन एरोप्लेन में ऐसा नहीं होता। क्या आपको पता है कि एरोप्लेन में कौन सा फ्यूल डलता है? यदि नहीं तो चलो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों एरोप्लेन में पेट्रोल से भी ज्यादा शुद्ध फ्यूल का प्रयोग किया जाता है, जिसे जेट फ्यूल कहा जाता है। जेट फ्यूल केरोसिन का शुद्ध रूप होता है, जो कि पेट्रोल और डीजल से कई गुना महंगा होता है। जेट फ्यूल के भी दो प्रकार होते हैं, जेट फ्यूल और जेट A1 फ्यूल। दोस्तों ऐसी अमेजिंग वीडियोस को डेली देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।